सो हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ऋतिक टेक्निकल सपोर्ट। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे आईफोन 12 सीरीज़ में अगर आपका साउंड वर्क नहीं करता आफ्टर अपडेट तो कैसे आप यह प्रॉब्लम को फिक्स करेंगे, वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। ओके, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। देखिए, जब आपको इस टाइप की प्रॉब्लम आती है तो इसके दो रीज़न्स हो सकते हैं। एक हो सकता है सॉफ्टवेयर की प्रॉब्लम, दूसरी हो सकती है हार्डवेयर की प्रॉब्लम। ठीक है, पहले बात करते हैं हम सॉफ्टवेयर प्रॉब्लम के बारे में। तो यहाँ पे हम आपको 3 सॉल्यूशंस बताएंगे। फर्स्ट, आप जाइएगा सेटिंग्स पे, आपको जनरल पे क्लिक करना है, सॉफ्टवेयर अपडेट पे क्लिक करें और अगर कोई अपडेट अवेलेबल होगा तो सिंपल आपको अपडेट करना है। कभी कभी क्या होता है कि iOS में बग आने की वजह से भी इस टाइप की प्रॉब्लम हमें देखने को मिल जाती है। ठीक है, सेकंड, अगर आपका आईफोन 12 अप टू डेट है फिर भी आपको प्रॉब्लम आती है तो आप क्लिक करेंगे, स्क्रॉल करेंगे, देन आपको शट डाउन कर लेना एक बार। थर्ड, आपको ट्रांसफ़र और रीसेट आईफोन पे क्लिक करना है, रीसेट पे क्लिक करें और सिंपल आपको अपने आईफोन 12 की जो ऑल सेटिंग्स होती है उसे रीसेट करना है। ठीक है, आपको इन 3 मेथड का यूज़ करना, देन लगभग चांस है कि आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। अगर ये तीनों प्रोसेस को आप लोगों ने फॉलो कर लिया फिर भी आपका साउंड वर्क नहीं करता तो काफ़ी चांस है कि प्रॉब्लम हार्डवेयर की हो सकती है। अब उस सिचुएशन में तो आपको अपने आईफोन 12 को एप्पल स्टोर, एप्पल सर्विस सेंटर भिजाना पड़ सकता है। ओके, आई होप आप लोगों को वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। टॉपिक इस कवर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।